बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पहले भी उम्मीद करता हूँ सब बेखैरियत होंगे। दोस्तों, मैं खलील गाजी खान से बात कर रहा हूँ। ये मेरे पास मेहमान आए हुए थे। इन्होंने राजनपुरी गुलाबी में बकरियाँ और बकरे ख़रीदे हैं। तो बाकी मेरा भाई दोस्तों से आपकी मुलाकात भी करवाएंगे, कहाँ से आए हैं, टोटल इन्होंने कितने जानवर लिए हैं, इनको जानवर हमने महंगे दिए हैं या सही दिए हैं। तो बाकी दोस्त आपको खुद इंटरव्यू में से देंगे। बाकी ये मेरा भाई जो जानवर हमने सेल किए ना, आप वीडियो पूरी देखें तो भाई जिन्होंने जानवर लिए ना वो आपको प्राइस भी बताएंगे जितने में इन्होंने जानवर ख़रीदे। क्योंकि बार का दोस्त जो ना ज़्यादातर कमेंट करते हैं कि खलील भी आप जो ना जो जानवर सेल करो ना उसकी प्राइस जो ना वीडियो में लाजमी बताया करें। तो आज इनकी प्राइस भी बताएंगे और बकरी आपको भाई की मदद दिखाएंगे, पूरी मालूमात आपको दोस्त भी देंगे और बकरियाँ देखेंगे ना आपकी दिल खुश हो गए। बाकी मेरा भी बकरियाँ रखना सुन्नत है और इनको देखना तक भी सवाब है। अगर आपने हमारे फार्म के ऊपर विज़िट करना है तो वो भी कर सकते हैं। अगर आपने कार्गो पे जानवर मंगवाना चाहते हैं तो कार्गो भी हम पूरे पाकिस्तान में देंगे आपको। बाकी रब्ता नंबर हमारे स्क्रीन के ऊपर दिए हुए हैं, तो आप मेरा भाई इन नंबरों पर रब्ता करके आप फार्म पे आ सकते हैं। और जिस तरह का भी माल लेना है, जितना लेना है आपको खलील गुड फार्म में मिलेगा। और लोकेशन मेरी जो ना डेरा गाजी खान है। तो बाकी भाई से मुलाकात करवाते हैं, कहाँ से आए हैं, तो किस तरह इनको रेट मिले और कितने जानवर लिए हैं। और ये देखिए माशाल्लाह से ये भाई उन्हें जानवर खरीदे। तो बाकी दोस्त आपको खुद मैसेज देंगे। राजनपुरी गुलाबी में जानवर खरीदे हैं, बिल्कुल ओरिजिनल। ये तो मेरा भी माल सेल होगी इधर, तो काफ़ी और भी माल खड़ा हुआ। आपको जिस तरह का भी माल लेना है, जितना लेना है इंशाल्लाह आपको खलील गुड फार्म मिलेगा। चीज़ भी अच्छी और रेट भी सस्ता होता है। तो बाकी दोस्त आपको रेट बताएंगे। एक तो बीच में अलग जानवर है, बाकी मेरा भाई सारे गुलाबी जानवर लिए हैं। अगर आपने भी फार्म पर विजिट करना हो तो एक बार ज़रूर करें, इंशाल्लाह आपको सस्ते और मुनासिब प्राइस में जानवर मिलेंगे। ठीक है, ये चीज़ें भी आप देखिए बिल्कुल ओरिजिनल और गुलाबी जिल्द में मेरा भी। ठीक है, तो बाकी दुआ करना अल्लाह पाक भाइयों को नसीब करे। तो बाकी दोस्तों से मुलाकात करवाते हैं, वो आपको खुद मैसेज देंगे। बकरियां रखें मेरा भाई, घर में बरकत होती है और इनमें अगर आप अच्छी खिदमत करेंगे तो आपको लाखों रुपए इस चीज़ में कमाई है। चीज़ भी अच्छी है और रेट भी सस्ता है। तो बाकी दोस्त भी आपको मैसेज देंगे। ये तो माल सेलों की तरफ तो हज़ारों की तादाद में माल खड़ा हुआ है। आप तो जब भी आना चाहते हैं मेरा भी, जिस तरह का भी माल लेना है, जितना लेना चाहते हैं इंशाल्लाह आपको खलील गुड फार्म मिलेगा। तो एक बार फिर भी चला के दिखाते हैं, बाकी दोस्त आपको खुद इंटरव्यू में मैसेज देंगे। ये देखते हैं मेरा भी बिल्कुल खूबसूरत लाट है। मेरा भाई खड़े हैं, इनसे मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम सर। क्या हाल है भाई, ठीक है? अल्लाह का शुक्र। आपका नाम क्या है? जावेद। जावेद। और भैया आपका क्या नाम है? मोहम्मद नईम। और आपका क्या नाम है मल साहब? मोहम्मद यासिन। और भैया आपका क्या नाम है? मोहम्मद नदीम। अच्छा, ये नदीम भैया आप कहाँ से आए हैं? मुल्तान से। ये मुल्तान कौन सी का पूरा एड्रेस बता दें। ये मुल्तान हम चौक शहबाज से आए हैं, सूरजगढ़ रोड। अच्छा, ये टोटल कितने जानवर लिए आपने? ये भैया 19 बकरियां हैं, एक बकरा है। अच्छा, ये जानवर आपको महंगे मिले या सही मिले हैं? नहीं, मुनासिब प्राइस पे मिले हैं, जो हमें वीडियो में बताया गया है, जो हमें कॉपरेट किया है इन्होंने। अच्छा, तो मुनासिब जानवर है। अच्छा। 19 बकरियां हैं, एक बकरा है। अच्छा, ये मतलब लाट आप निकली, आप चुन चुन के ये जानवर हमने निकाले? चुन चुन के अपनी मर्जी से निकाली है, जो हमें अच्छा पसंद आई। अच्छा, ये किस रेट पे आपका टोटल एवरेज बन हमें गया? तकरीबन 17,000 रुपये पुट्ठा पड़ गया है। इसमें फिर 20 वाली भी, लेकिन वो एवरेज वही बन गए। 15 वाली भी है लेकिन एवरेज वही बने। हाँ जी। 17,000 के हिसाब से इन्होंने जानवर लिए। क्योंकि हमें दोस्त शिकायत करते हैं कि आप जो जानवर सेल करो ना उसका रेट बताया करो। अच्छा, ये नाम क्या बताता? नदीम। अच्छा नदीम भाई, ये कितना अर्सा कि आपने हमारी वीडियो देख देख के शौक पड़ा जानवर लेने आओ? ये मुझे तकरीबन 2 से 3 माह हो गया, मैं मुसलसल वीडियो देख रहा था आपकी, तो शौक पड़ा के जानवर लेने के लिए आ गए। अब खुल के बता दें, इधर खाने पीने का, रहने का किसी किस्म का मसला तो नहीं है? किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है। बल्कि दूसरे फार्म पे भी हमने विजिट किया है, लेकिन हमें यहाँ रिस्पांस ज़्यादा मिला है। खाना वगैरह का भी कोई इशू नहीं हुआ, रिहाइश का, आने जाने का, ट्रैवल का, ट्रांसपोर्ट का, किसी किस्म का कोई मसला नहीं हुआ। अच्छा, ये तो आपने माल है, इसके अलावा और कितना माल देखा था हमारे फार्म में? गाँव में कोई दोस्त है जिस तरह का माल? अनलिमिटेड खड़ा है अल्हम्दुलिल्लाह, जितना भी जिसको चाहिए उतना ले। ये आपने बेचने के लिए लिए या गोट फार्मिंग के लिए लिए? ये गोट फार्मिंग के लिए लिया हमने। ये गोट फार्मिंग के लिए जानवर लिए और नेक्स्ट मंथ इंशाल्लाह दोबारा आएंगे, मजीद और जानवर लेंगे जी सारी इंशाल्लाह। अच्छा, आप किसके फार्म पे खड़े हैं? खलील भाई के। ये खलील भाई मेरे फार्म पे है वो तो। अच्छा नदीम भाई, ये कितनी देर में ये वाला जानवर खरीदे आपने? ये हमने तकरीबन 15 मिनट में, 15 से 20 मिनट में ये सारे जानवर आपने ले लिए? जी ठीक हो गया। आप दोस्तों को आप लास्ट में हमारे बारे में क्या मैसेज देना चाहेंगे? बस मैसेज यही देना चाहेंगे कि जब भी आए, जिसने भी खरीदने हो, खलील भाई से रब्ता करें, इंशाल्लाह अच्छा रिस्पांस देंगे आपको। अच्छे जानवर आपकी मर्जी के मुताबिक मिलेंगे। ये तकरीबन जो है 40-50 में से हमने ये छांटी करके निकाले हैं।
तो खलील भाई के ताउन से ही ये निकले, वरना जो है ऐसे कोई नहीं निकालने देता छांटी करके। हाँ सही बात है। तो ये हमने अपनी मर्जी से निकाले हैं और खलील भाई ने हमारे साथ अच्छा कॉपरेट किया है। ये नहीं कहा किसी ने आपको कि ये ना निकालो, जो आपने पसंद किया वही जो आपको हमने जानवर पसंद किया हमें वही मिला है। आपका दिल खुश हो गया ना। अल्हम्दुलिल्लाह। बल्कि एक जानवर किसी और ने खरीदा हुआ था तो वो पूरी लाड का हमने जब सौदा किया है छांटी करके, तो खलील भाई ने वो भी साथ दिया है। जी सर, इंशाल्लाह आप हमारे मेहमान हो, जितना हमारे साथ तावन होता है। सिर्फ वीडियो हमारा खास बनाने का मकसद सिर्फ क्या होता है, ताकि दोस्त को पता चल जाए। असल में लोग डरते ना कि हम इतनी दूर जाएंगे, डेरा गाजी खान में कोई मसला वगैरह, इसी वजह से इंटरव्यू लेते हैं। नहीं नहीं, कोई ऐसा इशू नहीं है। ये डेरा गाजी खान के मेन रोड पे ही है और यानी किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है। जी ठीक हो गया। बाकी अभी गाड़ी भी रेडी। अच्छा, गाड़ी आपको सर मुल्तान कितने में करा के दी, मेरी तरफ देखें। ये सर जी 5,000 रुपये में। 5,000 में अभी गाड़ी होगी। ये 20 बकरियाँ एक ब्रीडर लिया है, तो अभी लोड करवाते हैं, वो भी इंशाल्लाह दिखा देंगे। ठीक है भाई, ठीक हो गया सर। ठीक है मल साहब, ठीक, आप भी आ जाए भाई। ठीक है भाई, थैंक यू। ठीक है भाई। थैंक यू। ये सारा ड्राइवर साहब है।